ये सुनते हैं लाखों साल पुराने दुनिया से विलुप्त हुए जानवरों की आवाजें। सबसे पहले मेगाडोन जो 3.5 मिलियन साल पहले दुनिया से विलुप्त हो गई थी, उनकी आवाज कुछ ऐसी सुनाई देती थी। नंबर 2, फॉरेस्ट लेकस्टेटर नाम का यह पंछी जो बहुत तगड़े तगड़े हेडशॉट मारते थे, जिनकी आवाज कुछ ऐसी थी। नंबर 3, 12,000 साल पहले विलुप्त हुआ है टोड टाइगर, जिसकी आवाज सुनकर बाकी जानवर डर जाते थे। उसकी आवाज कुछ इस तरह की थी। लाइक और सब्सक्राइब कर देना।